بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ناظرين صبح وطن کے ساتھ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں میں ہوں آپ کا میزبان محمد عاطف الیاس صبح وطن کا یہ پروگرام آپ کا پسندیدہ پروگرام ہے اور آپ روزانہ اس کو دیکھتے ہیں پیغام ٹی وی کی سکرین پر اس میں آپ بہت سارے سوالات کرتے ہیں اور ہمارے مفتیان کرام اس کے جواب دیتے ہیں ہم آپ کو آج اس پروگرام میں پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں اس پروگرام میں آج کا وظیفہ بھی آپ دیکھنے والے ہیں اور شرعی رہنمائی کے لیے سوالات آپ کے جوابات پیش کیے جائیں گے مفتی کریم ہمارے ساتھ موجود ہیں اور اس کے ساتھ دیگر مہمانان گرامی بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں اور مختلف موضوعات پہ ہم بات کرنے والے ہیں شرعی رہنمائی انشاءاللہ صحیح طریقے سے آپ کی جائے گی سب سے پہلے اپنے پروگرام کو آغاز کرتے ہوئے میں اپنے مہمان کا قاری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں تلاوت قرآن کریم کے ساتھ ہم پروگرام کا آغاز کریں گے ہمارے ساتھ موجود ہیں قاری محمد عمران سلفی صاحب آپ معروف قاری قرآن ہیں اور بہترین انداز میں قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں قاری صاحب خوش آمدید اس پروگرام میں کون سی آیات آج تلاوت کرنا چاہیں گے سورۃ دہر کا دوسرا رکوع جی قاری صاحب بسم اللہ کیجیے بسم اللہ کیجیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اننا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله
إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم. جزاك الله خير. ما شاء الله ما شاء الله. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. خوبصورت تلاوت کی آپ نے. جزاك الله. ناظرین میرے ساتھ موجود ہیں مفتی محمد اجمل بٹی صاحب. آپ کی یقیناً جانی پہچانی شخصیت ہیں. آپ فاضل مدینہ یونیورسٹی ہیں اور عرصہ دراز سے قرآن و حدیث کی تدریس کر رہے ہیں, علوم شریعہ کی تدریس کر رہے ہیں اور پی ایچ ڈی اسکالر ہیں. مفتی صاحب آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. جزاک اللہ خیر. کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ ٹھیک ٹھاک ہے, خیر و عافیت کے ساتھ ہیں. آج کے وظیفے کے حوالے سے بتائیے کہ آج کا وظیفہ کیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین, اما بعد. محترم بھائی, آج کل بچوں کا رزلٹ آیا ہوا ہے میٹرک کا, تو جہاں بڑی بڑی خوشخبریاں آ رہی ہیں وہاں کچھ غمناک خبریں بھی سننے کو مل رہی ہیں. اللہ اکبر. کچھ بچے ایسے ہیں جن کو گھر والوں نے ڈانٹا کہ اتنی ہم نے آپ کو ٹیوشن دی, پیسہ خرچ کیا, تو تم نے یہ نمبر کیا لیے. کچھ گھر والوں کے پریشر سے پہلے ہی خوف زدہ تھے, جب رزلٹ الٹ آیا تو بچوں, چھوٹے چھوٹے معصوم بچے خودکشیاں کر رہے ہیں. اللہ المستعان. تو یہ جو رویہ ہے اپنی زندگی کو ختم کرنے کا, آج کا وظیفہ اور دعا اسی کے بارے میں ہے کہ کیا یہ درست ہے کہ نہیں ہے. صحیح. تو نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری رہنمائی کی ہے کہ یہ زندگی ہماری اپنے آپ ذاتی کوئی ملکیت نہیں ہے. صحیح. کہ جب چاہیں ہم جینا شروع کر دیں, جب چاہیں اس کو ختم کر دیں, ایسا نہیں ہے. بلکہ یہ زندگی بھی اللہ کی دی ہوئی ایک نعمت ہے اور ایک امانت ہے, اور اس کو امانت کے طور پر ہی استعمال کرنا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے منع کر دیا. کل ایک کاروباری شخصیت بھی مجھے ملی جو کہتا ہے جی پہلے بہت حالات اچھے تھے اور میں پوری فیملی کو سپورٹ کرتا تھا جی, بہت سارے لوگوں کے گھروں کا میں راشن چلایا ہوا تھا, اور اب میں مجبور ہو گیا ہوں, اتنے سال ہو گئے ہیں کہ میں نیچے دب گیا ہوں. تو دل میں بڑے عجیب و غریب قسم کے خیالات آتے ہیں, یعنی وہ بھی اسی طرف جا رہا تھا, خودکشی کی طرف, کہ خودکشی یا زندگی کو ختم کرنے کی تمنا پیدا ہو رہی ہے. تو کیا حالات کی ناسازگی کی وجہ سے, مشکلات کی وجہ سے بھاگ جانا چاہیے, دنیا سے چھوٹ جانا چاہیے؟ نہیں, مسلمان کا یہ رویہ نہیں ہے. ایک غیر مسلم یہ سوچے کہ اب مجھے جینے کی ضرورت نہیں ہے تو ٹھیک ہے, نہ جیے. لیکن مسلمان کو ایک ایک لمحہ قیمتی ہے, اس کو اپنے طور پر ختم کرنے کی اجازت نہیں ہے. صحیح. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی ہے, لا یتمنین احد منکم الموت لذر نزل بھی. کسی بیماری, کسی تنگی, کسی مشکل, کسی بیماری کی وجہ سے اپنی زندگی کو ختم کرنے کی تمنا بھی نہیں کرنی. ختم کرنا دور کی بات, تمنا بھی نہیں کرنی, خواہش بھی نہیں کرنی. اور آپ نے فرمایا اگر حالات بہت ناسازگار ہو گئے ہیں, بہت مشکلوں میں پھنسے ہوئے ہو, تو اگر پھر دل کرے تو دعا اس طرح سے کر لو, اللہم احینی ما کانت الحیات خیر لی. اللہ مجھے اس وقت تک زندہ رکھ جب تک زندگی میرے لیے فائدہ مند ہے, نفع بخش. جب یہ زندگی بوجھ ہو جائے, گناہوں کا سبب بن جائے اور نیکی کمانا مشکل ہو جائے, تو پھر اللہ مجھے اپنے پاس بلا لے. وتوفنی اذا کانت الوفات خیرا لی, اور اللہ اس وقت مجھے فوت کر دینا جب میرے لیے وفات ہی بہتر ہو. تو یہ دعا کر کے اپنے آپ کو آپ سیو کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنا معاملہ اللہ کے حوالے کر دیتے ہیں, اللہ کے حوالے کر دیں, خود نہیں ختم کرنا. صحیح. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیارے چچا حضرت عباس سے بھی یہی کہا, وہ بیمار تھے شدید, تو آپ نے ان سے بھی کہا, یا ملا تمنا الموت, چچا جان موت کی تمنا اور خواہش بھی نہیں کرنی. کیوں نہیں کرنی؟ فرمایا اگر اللہ کے بندہ نیک ہے تو اس کی زندگی کا ہر لمحہ اس کی نیکیوں میں اضافے کا باعث بن رہا ہے, گناہوں کی بخشش اور توبہ کی توفیق مل رہی ہے, تو اللہ سے اور کیا چاہیے. تو اس لیے مومن کو اپنی زندگی کو ختم کرنے کی کوشش کرنا حرام
और अगर किसी बदकिस्मत ने ऐसा कर लिया तो फिर आगे निजात पाने की भी सूरत कोई नहीं रह जाती। ऐसे ही तो इसलिए अपनी ज़िंदगी जिए, मुश्किल हालात से लड़ना ही मर्दों का मुकाम है, मर्द लड़ते हैं, मुकाबला करते हैं। तो ये जो नन्हे मुन्ने बच्चे ऐसी हरकतें कर रहे हैं ना, तो इन बच्चों को वालदैन को भी चाहिए कि वो थोड़ा सा हौसला दें, तसल्ली दें, क्या हुआ है, एक इम्तिहान में अगर फेल हो गए हैं, नाकाम हो गए, थोड़ी सी हिम्मत बढ़ाओगे, थोड़ी तसल्ली दोगे, तो अगली दफ़ा वो अच्छे नंबर लेके आएंगे। सही। तो वालदैन को भी ऐसा प्रेशर क्रिएट नहीं करना चाहिए कि जैसे बच्चे ये इंतहाई इकदाम करने पर मजबूर हो जाए। वरी साहब, एक बात मुझे यहाँ पर याद आ गई कि डॉक्टर्स बताते हैं कि जाहिर है रूह जो निकलनी है वो तो अल्लाह की मर्ज़ी से निकलनी है। अब आदमी रूह ख़त्म करने की निकालने की कोशिश करता है और जब तक अल्लाह का हुक्म नहीं है वो नाकाम रहता है इस मामले में। तो ऐसी ऐसी सूरतें जो हैं वो हॉस्पिटल्स में नज़र आती हैं कि किसी ने एसिड पी लिया है और उसकी वजह से उसका जो सारा सिस्टम है वो जल गया है, लेकिन फिर भी उसका सांस जो है वो चल रहा है, दिल धड़कन चल रही है। तो ये अल्लाह के हुक्म से ही होना, सब्र करना इसमें सबसे ज़्यादा। सब्र अब उस वक्त जब वो चोटें खा के या जहर पी के अपना सारा कुछ अंदर से जला के बैठा है, उस वक्त सब्र करना मुमकिन होगा? तब तो सब्र कर ही होता भी नहीं, होता ही नहीं है ना जी। एक शख्स ने हालात से तंग आकर जी चौथी मंजिल से छलांग लगा दी जी, अब वो हॉस्पिटल में पड़ा है 4 घंटे मुसलसल। बंदा नेक था वैसे, उसके लवाकीन ने बताया कि वो 4 घंटे अल्लाह से रो रो कर माफ़ी मांगता रहा। अल्लाह अल्लाह से माफ़ी मांगते मांगते, तो अल्लाह से उम्मीद करनी चाहिए सवालात की तरफ आगे चलते हैं। हमारे पास पहला सवाल है, क़यामत के रोज वालिद के नाम से पुकारा जाएगा या वालिदा के नाम से? हाँ जी, ये भी हमारे मुआशरे में एक गलत फहमी बहुत ज्यादा फैलाई गई है कि क़यामत वाले दिन लोगों को उनकी माओ के नाम से पुकारा जाएगा। वजह भी साथ बताते हैं सोशल मीडिया के दानश्वर जो है ना, वजह भी बताते हैं कि वो कहते हैं वालिद के नाम से इसलिए नहीं बुलाया जाएगा कि अगर खुदा न खास्ता किसी के नस्ब में कोई मिलावट थी, वालिद उसका कोई था, पैदा किसी के नुतफे से हुआ, तो वो तो बड़ी बेइज्जती हो जाएगी ना सबके सामने, तो इसलिए माँ के नाम से पुकारा जाएगा। सही। तो ये सोच ही गैर इस्लामी है, इस्लामी सोच ही नहीं है। और जो इस्लामी दलाइल से, कुरान और सुन्नत के दलाइल से पता चलता है, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कई फरामीन हैं जिनसे पता चलता है कि नहीं, क़यामत वाले दिन भी नसब नामा वालद का है तो वालद के नाम से ही पुकारा जाएगा। उसकी दलील क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जब बंदा आखिरी टाइम पर होता है, अगर नेक है तो जन्नत के कफन लेकर, खुशबू लेकर फरिश्ते खूबसूरत चेहरों वाले आते हैं और उससे इतनी दूर बैठते हैं जितनी दूर तक उसकी नज़र जाती है, तो फिर मलकुल मौत उसकी रूह को कहता है आ जाओ ऐ नेक रूह, अल्लाह के हुक्म के साथ निकला, तो बड़े प्यार से निकल आती है, उसको जन्नत के कफर में लपेट कर फरिश्तों के वाले किया जाता है, वो ऊपर लेकर जाते हैं। अल्लाह, जब आसमान की तरफ जाते हैं तो आसमान के दरवाजे पर खड़खड़ाते हैं तो अंदर से पूछा जाता है कौन, तो उनको बताया जाता है कि ये फुलान इब्ने फुलान है जी, ये फुलान का बेटा फुलान आया है, उसकी रूह को हम लेकर आए, और उसका तारफ उस खूबसूरत नाम से कराया जाता है जिस खूबसूरत नाम से उसको दुनिया में पुकारा जाता था। तो इस रवायत में इन्ना फुलान इब्ने फुलान का लफ्ज आया, फुलान का बेटा है। तो दूसरी रवायत में है कि क़यामत के रोज़ जिस बंदे ने बदअहदी की, किसी कौम से मुआदा की और गद्दारी की, तो उसका तारफ इस तरह से कराया जाएगा, इन्नहाद ही गदरतु फुलान इब्ने फुलान, उसकी पुश्त के ऊपर एक झंडा होगा जैसे वो पहचाना जाएगा ये गद्दार जा रहा है ये अपनी कौम का फराडिया जा रहा है, और साथ तारफ क्या कराया जाएगा कि ये इसकी फुलां गद्दारी की वजह से ये झंडा लगाया गया है और ये फुलां इब्ने फुलान है। सही। वहां पर भी माँ का नाम नहीं है, बाप का नाम है। तो इन रवायात से पता चलता है कि क़यामत वाले दिन ऐसी कोई रवायत नहीं है कि जिसमें यह हो कि माँ के नाम से पुकारा जाएगा, बल्कि वहां भी तारफ बाप के नाम से, बाप के नाम से ही कराया जाएगा। आगे सवाल है जी, सुनने में आया है कि हालत हैज़ में औरत अपने नाखून और बाल नहीं काट सकती। सवाल यह है कि इन खास अयाम में औरत का बाल नाखून काटना और गर्मी की वजह से नहाना क्या दुरुस्त होगा? ये बिल्कुल वही जाहलाना सोच है जिसमें औरत को घर से निकाल दिया जाता था, बल्कि अभी भी हमारे हमसाए मुल्क में इन दिनों में औरतों के लिए घर से बाहर एक खैमा लगा दिया जाता है और वो घर के अफराद से बातचीत भी नहीं कर सकते। आज के दौर में, आज के दौर में भी हो रहा है, इन यहूदियों के बारे में सुना है कि वो उससे पहले इस्लाम से पहले ऐसे काम, ये इंडिया में अभी भी हो रहा है, कुछ उनके इलाके ऐसे हैं जिनके अंदर ऐसा होता है कि उसको घर के बाहर झोंपड़ी लगा देते हैं, उतने दिन वो औरत घर के अफराद से बातचीत नहीं कर सकती, उनके साथ मेल जोल मना है,
खाना पीना मना है उसको लग थलग, जैसे जमाना जाहिलियत में अरब करते थे, औरत को घर से बाहर निकाल देते। इस्लाम तो बहुत बड़ी नेमत है, इस्लाम ने आकर जो नेमतें दी हैं ये हमारा मुआशरा पता नहीं उनको क्यों कबूल नहीं करता। तो वही जाहलाना बातें हैं कि औरत नाखन नहीं काट सकती और नहा नहीं सकती और सफाई नहीं कर सकती। भाई वो घर के सारे काम करेगी, सही, सारी मसरूफियात में वो रूटीन के मुताबिक, घर के किसी दूसरे फर्द को पता भी नहीं होगा कि इसके ये अय्याम गुजर रहे हैं, रूटीन के मुताबिक सारी जिंदगी गुजारेगी। मना क्या है, नमाज नहीं पढ़ेगी, शरीयत ने इजाजत दी कि नमाज छोड़ दे, रोजे हैं तो रोजा छोड़ दे, खामंद के लिए हम बिस्तरी मना है, जो दो तीन चीजें मना हैं वो शरीयत ने बता दी, बाकी रूटीन की जिंदगी है उसकी, उसके अंदर कोई मुश्किल नहीं है कि वो नाखन काटे। हमारे यहाँ पता तसव्वुर क्या है, जाहलाना तो वह हम परस्ती है कि औरत नाखन काटेगी तो उसके फलां नुकसान हो जाएगा, औरत नहाएगी तो फलां नुकसान हो जाएगा, ऐसी कोई शरण पाबंदी नहीं है। हाँ, अगर मेडिकली डॉक्टर हजरात कहें कि इन दिनों में सर्दी का मौसम है, मेंसेस हैं, नहाए ना औरत, तो कुछ सेंस बनती है कि वो नहाने से कमजोरी है तो बीमारी ना लग जाए, कोई मसला ना हो जाए, लेकिन शरण कोई शरण कोई कबाहत नहीं। गर्मी के दिन है, गर्मी के दिन है, पसीना आया है और किचन में काम कर करके बुरा हाल है, तो वो नहाए, कपड़े बदले, नाखन तराशने हैं नाखन तराशे, कोई मसला नहीं। जज़ाकअल्लाह खैर, अहसन अल्लाह अलैकुम। आपने एक प्रोग्राम में कहा कि बुज़ुर्गों का दिल लगाने के लिए उनके पास बैठना चाहिए, उनसे बातें करनी चाहिए। सवाल ये है कि अगर कोई बुज़ुर्ग ऐसे हों कि वो तन्हाई पसंद हों और उन्हें बातें करना पसंद ना हो या उनके पास बैठना बुरा लगता हो, क्या तब भी ज़बरदस्ती उनके पास वक्त गुजारा जाए? अल्लाह अकबर। मैंने जो अर्ज़ की थी ना कि वो सवाल ये था कि बुज़ुर्ग जो हैं जी वो नया घर बनाया है तो वो वहाँ रहना नहीं पसंद कर रहे, वो कहते हैं मुझे कहीं और लेके जाओ। अच्छा। यकीनन वो पिछले मोहल्ले में जहाँ रहते थे वहाँ उनके दोस्त थे पुराने, अजीज़ो कारब थे, तो वहाँ उनका दिल लगा हुआ था। तो मैंने कहा था आप दिल लगाने के लिए बच्चों को अटैच करें जी, बड़े भी उनको टाइम दें तो उनका दिल लग जाएगा, उनको मस्जिद लेकर जाएं, नमाजों के औकात में मस्जिद लेकर जाएं, वहाँ उनके दोस्त बन जाएंगे तो दिल लग जाएगा। अब वो कह रहे हैं कि अगर वो तन्हाई पसंद हूँ तो पहले तो ये वजह जाने को तन्हाई पसंद हुए क्यों, क्या वो हमेशा से ऐसे थे? यकीनन ऐसा नहीं होता। तन्हाई पसंद बंदा कब होता है? जब वो चारों तरफ से मायूस हो जाता है कि मेरे साथ कोई भी नहीं बोलता, तो बिल आखिर वो किसी कोने में पड़ा रहेगा, या मोबाइल देखेगा, या किताबें पढ़ेगा, या टीवी देखकर वक्त गुजारेगा, या अखबार में सर मगजमारी करेगा। तो अगर आप मोहब्बत और शफकत के साथ उनके पास बैठेंगे तो यकीनन बुज़ुर्ग बहुत खुश होंगे। आप बहाने बहाने से चाय लेकर चले जाएँ, आप बहाने से उनको मेडिसिन देने चले जाएँ, आप बहाने से उनको दबाने के लिए चले जाएँ, पोते पोतियां हैं, नवासे नवासियां हैं, वो मिलने के लिए चले जाएं। मैंने पिछले प्रोग्राम में कहा था कि बच्चों का जेब खर्च बुज़ुर्गों के वाले कर दें। बच्चे सुबह स्कूल जाते हुए बाहर आइसक्रीम वाला आया तो भाग के जाएं दादा बाबू के पास, लो जी थोड़ी देर दादा बाबू भी नखरे नखरे दिखाए, फिर पैसे निकाल के दें, तो यकीनन बहुत खूबसूरत माहौल बन जाएगा। और जिन घरों में ऐसा है जी कि उन्होंने बुज़ुर्गों को खर्चा पकड़ाया हुआ है कि लो जी अबू जी आपने ही खर्च करना है, सही, तो दादा अबू गाड़ी ड्राइव करके बच्चों को स्कूल छोड़ने जा रहे हैं, लेने जा रहे हैं, ज़िंदगी बड़ी खूबसूरत गुजरती है उनकी। सही। तो उनका दिल लगाना मकसूद है। अगर वो तन्हाई पसंद वाकई शुरू से ऐसे हैं कि तन्हाई पसंद है तो फिर ठीक है, उनको रहने दें तन्हा, लेकिन खाना दें टाइम पर, चाय दें, दवाई दें, खिदमत जितनी हो सकता करें, और अगर वो तन्हाई चाहते हैं तो उनको तन्हाई दे दें। जज़ाकअल्लाह खैर, अहसन अल्लाह अलैकुम। दो औरतें हैं, उनकी वालिदा मुख्तलिफ हैं लेकिन उनका वालिद एक है, क्या एक औरत के बेटे का निकाह दूसरी औरत से हो सकता है जो कि उसकी सुतेली खाला लगती है? सुभान अल्लाह। सुतेली खाला का मतलब बाप एक हुआ जी तो ये अल्लाती खाला हुई ना? जी जी जी, तो अल्लाती खाला तो खाला है भाई, ऊपर बाप एक है, सही, तो खाला से निकाह कैसे होगा? खाला अल्लाती हो या ऐनी हो या खियाफी हो, खाला खाला है। सही। और जहाँ सूरह निसा में अल्लाह तआला ने कहा हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम, वहीं पर खाला तो कोई लफ्ज़ आया, तो खाला की तीनों किस्में कुरान की नस से हराम है, तो बांझे का अपनी खाला से निकाह नहीं हो सकता। और ये सोच भी कैसे आ गई कि ये सुतीली है? वही सुतीली क्या है, ऊपर बाप एक है, नाना इनका एक है, तो एक ही नाना की औलाद की आपस में खाला और बांझे की शादी हराम है। सही। जज़ाकअल्लाह खैर, अहसन अल्लाह अलैकुम। इसके बाद कहते हैं जी, एक कमीशन एजेंट गाड़ी या ज़मीन बेचता है, वह फरोख्त कनंदा और ख़रीदार दोनों से कमीशन वसूल करता है,
क्या तरफेन से कमीशन लेना जायज़ है? हाँ जी, अगर तो वो वाकई कमीशन एजेंट है, ठीक, और क्लियर है, वो बताता है कि भाई मैं आपको गाहक ढूंढ के दूंगा, आपकी ज़मीन है, आपको कहता है आपको गाहक ढूंढ के दूंगा, उसने ऑफिस बनाया हुआ है, लोग उसके पास आते हैं, उसने गाहक ढूंढ कर आपको दिया, तो आपको कहता है कि मैं आपसे कमीशन लूँगा। गाहक आता है तो वो उसको कहता है भाई आपकी मतलूबा ज़मीन आपको लेकर दे रहा हूँ, सौदा आपके आमने सामने होगा, आप मालिक से तय कर लें कीमत, आप उनको ये कितनी कीमत बता रहे हैं, आप उनके सामने बैठकर कम करवा लें, जितना हो सकता है कर लें, मेरी इतनी कमीशन होगी, ठीक है, क्लियर बता कर अगर वो लेता है तो अल मुस्लिमून आला शरूते, ठीक है, मुसलमान अपनी शर्तों पर कायम रहते हैं। अगर सौदा हो गया तो सौदा हो गया तो जितनी कमीशन उसकी तय थी वो उसको लेना जायज़ है, ठीक है। एक दूसरी सूरत है कि एक शख्स का दोस्त है, वो कहता है कि यार तुम जा रहे हो बाजार गाड़ी खरीदने तो मेरे लिए भी गाड़ी ले आना, ठीक है। अब ये कमीशन एजेंट नहीं है, ये उसका दोस्त है, सही, तो वो उस पर एतमाद कर रहा है कि यार मेरे लिए भी चीज़ लेते आना, ठीक है, तो कहता ठीक है मैं ले आऊँगा, और वो वापस आकर कहता है कि भाई जान इतने की गाड़ी मिली है, इतनी मेरी कमीशन है, या बताता नहीं है, गाड़ी वाले से कहता है गाड़ी खरीद ली 15 लाख 20 लाख 50 लाख की, तो उसके कहता है कि बिल बनाते वक्त 5 लाख ऊपर डाल दो मेरी कमीशन, सही, तो ये धोखा है, ये फ्रॉड है, ये हराम है, ये जायज़ नहीं। अलबत्ता बता कर कमीशन एजेंट के तौर पर काम कर रहा है, ख़रीदार को गाहक ढूंढ के दे रहा है और गाहक को खरीदार ढूंढ के दे रहा है, दोनों को आपस में मिला रहा है, उनका सौदा आमने सामने कराता है, दोनों के साथ पहले से उसकी तय है कि इतने फीसद मैं कमीशन लूंगा, ठीक है, तो कमीशन जाए, यानी दोनों तरफ से लेना भी जाए, जाए, लेकिन जाए, बता के बगैर बताए लेना जो धोखा और फ्रॉड नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद सवाल है जी, नमाजी नमाज में जमात के साथ खड़े हैं, पीछे से आने वाले आदमी अस्सलामु अलैकुम कहते हैं, तो नमाजी हजरात उसका जवाब कैसे देंगे? पहली अर्थ तो ये है कि जो नमाजी हजरात नमाज पढ़ रहे हैं और बाहर से कोई बंदा आया है तो उसको अस्सलामु अलैकुम कहना जायज़ है, लेकिन इतनी सी बात से कि जो दरवाजे के करीब करीब लोग हैं वो सुन लें, ठीक है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कारी साहब तलावत फरमा रहे हैं, किरात कर रहे हैं और बाहर से आने वाला अस्सलामु अलैकुम सब की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करा ले और सबकी नमाज में गड़बड़ करे, ऐसा जायज़ नहीं है। आहिस्ता वाज से सलाम करना जायज़ है और उसका जवाब देने का तरीका ये है कि इस तरह उंगली कर दे या इस तरह पूरा पंजा ऊपर कर दे, जुबान से नहीं कहना ये है जवाब या ये है जवाब, तो इस तरह से जवाब देना भी जायज़ है, लेकिन हमारे यहाँ अमूमन बाज अब सख्ती कर देते हैं कि वो सलाम करने वाला इतनी ऊंची आवाज से सलाम करता है वो सारे परेशान हो, ये क्या हुआ है, क्या हुआ है? और बाज अब तो कारी साहब की किरात में भी खलल पड़ जाता है, वो भी भूल जाते हैं कि ये क्या हुआ है, तो ऐसी चीज़ों से भी इज्तनाब करना चाहिए। मुझे याद आया आपकी बात से, उमुल कुरा यूनिवर्सिटी में जब हम स्टूडेंट थे तो हमारे एक प्रोफेसर साहब थे जो बच्चा लेट आए और आके दरवाज़ा खटखटा के अस्सलामु अलैकुम कह के इजाज़त ले के अंदर जाए, उसको डांटते थे, तो वो कहते थे कि एक तो तुम लेट आए हो, हाँ, और फिर आके अस्सलाम वालेकुम कह के सारा हमारा दस, हाँ, बुला दिया, सारी रूटीन खराब कर दी, सारी क्लास को उसने अपने तरफ मुतवज्जो कर ली। बिल्कुल यही हालत नमाजियों की है कि जब वो अंदर मस्जिद में दाखिल हुआ है तो आहिस्ता से सलाम कर ले, जो अभी पीछे नमाज में शामिल नहीं हुए वो उसका जवाब दे देंगे या जो नमाज में खड़े हैं वो जवाब दे देंगे, और सारी नमाज नमाजियों को और इमाम साहब को डिस्टर्ब करना दुरुस्त नहीं है। जजाकल्लाह खैर, अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन यहाँ लेते हैं एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा।